मित्रों नमस्कार। मैं वैद्य जेपी आयुर्वेद रत्न आपके लिए आज एक ऐसा नुस्खा लेकर आया हूँ जो आप घर पर ही बनाकर तैयार कर सकते हैं और सरलता से उसका प्रयोग कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की खांसी क्यों न हो, सूखी खांसी, तर खांसी, जिद्दी खांसी, जिसको कुत्ता खांसी भी बोलते हैं, अक्सर बच्चों को हो जाया करती है और वो खांसते खांसते उल्टियाँ कर देते हैं। बहुत ही भयंकर खांसी होती है जो किसी भी कफ सिरप से नहीं जाती। अक्सर मेरे पास कई रोगी इस प्रकार के आते हैं, वो कहते हैं कि हमने ये सिरप प्रयोग किया, हमने वो सिरप प्रयोग कर लिया, हम सभी प्रयोग कर लिए लेकिन खांसी नहीं जा रही है। तब मैं अपना ये आयुर्वेदिक नुस्खा उनको देता हूँ और पूर्ण लाभ उनको मिलता है। आप निश्चिंत होकर के इस नुस्खे को अपने घर पर ही तैयार कर सकते हैं और अपने बच्चों को और नौजवानों को, बूढ़ों को, किसी को भी दीजिए। यदि लंग्स में कफ भी जमा है तो उसको भी निकाल कर ये बाहर फेंक देगा और लंग्स क्लियर हो जाएंगे। किसी भी प्रकार की कोई परेशानी नहीं होने वाली। एकदम सरल नुस्खा है और मैंने ये इसीलिए प्रसारित किया है ताकि सभी भाई बहनों को इसका लाभ मिल सके और वो घर पर ही इसको तैयार करके प्रयोग कर सकें। सबसे पहले आपको लेना है 20 ग्राम साबुत हल्दी की गांठ। इसके साथ ही 20 ग्राम पीपल, जो मसाला बेचने वालों के यहाँ मिल जाता है, सरलता से मिल जाएगा, किराने वालों के यहाँ मिल जाएगा। और 5 ग्राम आपको लेनी है फिटकरी। ये 3 द्रव्य आप ले लीजिए और गैस पर एक तवा चढ़ा दीजिए, तवे को गर्म होने दीजिए। जब तवा गर्म हो जाएगा उसके ऊपर आप हल्दी की गांठ डाल दीजिए। हल्दी की गांठ को अलटते पलटते रहिए। जब आप देखेंगे कि धीरे धीरे उसमें थोड़े से काले काले स्पॉट आ जाते हैं तो समझ लीजिए कि वो भुन गई है। उसको नीचे उतार लीजिए। उसी गर्म तवे पर फिर आप पीपल डाल लीजिए। पीपल को जब आप डालेंगे तो उसमें चटक चटक की आवाज़ आएगी और वो सब खिल जाएगा। हल्की हल्की उसमें त्रेड़ आ जाएंगी तो समझ लीजिए कि वो भी भुन गया है। उसको भी उतार लीजिए और फिर गर्म तवे पर ही फिटकरी के छोटे छोटे टुकड़े कर करके उसको 20 तवे में डाल दीजिए। आप देखेंगे जब फिटकरी भुन रही है तो उसमें पानी के बुलबुले जैसे उठेंगे और वो ऊपर को उफान सा उसमें आता रहेगा। तो आने दीजिए। जब वो उफान आना बंद हो जाएगा, पानी पूरा उसका जल जाएगा, आप तवे को बिल्कुल नीचे उतार लीजिए हीट से और उसको ठंडा होने दीजिए। ठंडा होने के बाद किसी भी शार्प चाकू से या चिमटे से उसको खुरच लीजिए और इन तीनों औषधियों को एक खरल में डाल करके या इमाम दस्ते में डाल करके बारीक कूट लीजिए। इतना बारीक कूटना है कि मैदा छानने वाली छलनी में से उसको छानना है। जितना महीन होगा उतना ही कामयाब होगा। और इसको एक टाइट शीशी में भर करके सुरक्षित रख लीजिए। ये आपके हमेशा काम आने वाली औषध है और इसको प्रयोग करने की विधि मैं आपको बताता हूँ। इसको प्रयोग करने के लिए आपको शहद की आवश्यकता होगी। बच्चों को 1.5 चम्मच शहद में 2 चुटकी इसकी डालनी है दवा की और मिक्स कर दीजिए और उसको चटा दीजिए। इसके पश्चात आधा घंटे तक उसको कुछ भी खाने पीने के लिए मत दीजिए। और बड़े आदमी 12 वर्ष से ऊपर आयु वाले थोड़ा सा करीब 5 ग्राम अदरक ले लीजिए, उसको छीलिए, हल्का सा आग पर गर्म कीजिए और गर्म करने के पश्चात उसकी चटनी सी बना लीजिए कूट करके, पीस करके, और उसी में 2 चुटकी ये दवा डाल दीजिए और 2 चम्मच शहद डाल दीजिए। मिला लीजिए और चटाइए। इसको धीरे धीरे चाटना है और चाटने के पश्चात आधे घंटे तक कुछ भी खाना पीना नहीं है। आपको पूर्ण आराम आएगा। 2 से 3 दिन के अंदर खांसी आपकी समाप्त हो जाएगी और यदि गले में किसी प्रकार का कोई इन्फेक्शन भी है वो भी समाप्त हो जाएगा। इसके साथ साथ आपको परहेज करना है। तली हुई चीज़ें नहीं खानी है। कुछ भी खाने के पश्चात तुरंत पानी नहीं पीना है। इन सब चीज़ों का ख्याल रखेंगे तो पुरानी से पुरानी खांसी और नई से नई खांसी सब समाप्त हो जाएगी। दोस्तों, ये अनुभूत नुस्खा है मेरा। मैं अपने रोगियों पर इसको प्रयोग करता हूँ और मुझे 100% इसमें परिणाम मिलते हैं। आप भी प्रयोग कीजिए, लाभ उठाइए और इसको मेरे चैनल को आप लाइक कीजिए और शेयर अवश्य करें, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि अधिक से अधिक भाई बहन इसका लाभ उठाएं और ये अधिक से अधिक प्रसारित हो। सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन अवश्य दबाइए। मेरा ये चैनल सिद्ध आयुर्वेद आपके पास जल्दी से जल्दी पहुंचता रहेगा और आप इसका लाभ उठाते रहिए। आगे भी मैं आपको बहुत कामयाब नुस्खे
प्रदान करने वाला हूँ। धन्यवाद।